गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू राना क्रिएशंस। और आज का व्लॉग होने वाला है कुछ खास, क्योंकि आज के कर्ता धर्ता और सूत्रधार जो आज के दिन के हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। सो पहले दिखाते हैं आपको उनका इंट्रोडक्शन और फिर करते हैं उनसे बात। तो आइए मिलवाते हैं आपको वरुण भाई से। हाय वरुण। हेलो रविंद्र। हाय, ये है सुमित। हाय सुमित। हाय गाइस। सो सुमित और वरुण मेरे साथ, यानी कि मैं इनके साथ जुड़ चुका हूं और आज हम जाने वाले हैं कुछ खाने। अब क्या खाएंगे, कहाँ खाएंगे, कैसे खाएंगे, ये बताएंगे हमारे वरुण भाई, क्योंकि आज का पूरा दिन इनके ऊपर डिपेंड करता है और हो सकता है खर्चा भी इन्हीं के ऊपर डिपेंड करे। अच्छा, जोक्स अपार्ट। तो चलिए, फिलहाल तो अभी हम सफ़र है, ऑफिस की तरफ जा रहे हैं हम लोग आज। और अभी बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, तकरीबन अभी बज रहे हैं 11:30 बज चुके हैं। ट्रैफिक दिल्ली में अभी भी वैसा ही है। सो आपका वक्त ज़्यादा ज़ाया ना कर, ब्रेकफास्ट नहीं कर पाए। सो आपको दिखाता हूँ हमारे पास ब्रेकफास्ट में हमारे पास है ये ऑमलेट, जो मैंने सुबह जल्दी उठ के थोड़ा सा बना लिया है, सो दैट हम रास्ते में कुछ ना कुछ खा सकें। सो चलिए हम ब्रेकफास्ट करते हैं, तब तक आप ये व्यूज एंजॉय कीजिए। बाय बाय। ऑलराइट, सो एवरीवन, अब हम निकल रहे हैं। 9 बज चुके हैं। हम लोग जा रहे हैं फिलहाल MI फूड्स, जो कि लोधी कॉलोनी में है। सुना है वहाँ का चिकन चंगेज़ी और मटन बड़ा ही ज़बरदस्त है। सो आज हम वो ट्राई करने जा रहे हैं। और अभी हमें अभिषेक भाई ने ज्वाइन किया। अभिषेक भाई, अब आपका इंट्रोडक्शन होना चाहिए ना। हाय। ये है वो पुराने आदमी जो पुरानी दिल्ली हमारे साथ थे और आज भी हमारे साथ फिर एक बार। सो फिर हम धमा चौकड़ी मचाने वाले हैं। दिल्ली की सर्दी तो कुछ बेवफा से निकल रही है, पता नहीं क्यों, कभी आ रही है कभी जा रही है, पता ही नहीं चल रहा है कि आ रही है कि जा रही है। सो एनीवेज, अब हम ले चलते हैं आपको रास्ते में और बाकी का कवरेज देंगे ऑन द वे। बाय बाय, टिल देन टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।
सुमित फाइनली हम पहुंच गए। यस बिल्कुल हम Excitement? थके हुए हैं बट पूरे एक्साइटेड है। एक्साइटमेंट फुल है। यस बिल्कुल। क्या खाने का प्लान है? वो देखते हैं मेन्यू में क्या है। सो मेन्यू देखा जाएगा फिर डिसाइड होगा क्या खाना है। वरुण भाई बिल्कुल नींद में मगर फिर भी भाई खा पाओगे? हाँ खा पाऊंगा बिल्कुल। सब कुछ खा लोगे? सब कुछ खा लेंगे। अभिषेक भाई से पूछना ही बेकार है। ये फास्टिंग पे है। तो चलिए अब पहुंच गए फाइनली यहाँ पे, हम लोधी कॉलोनी पहुंच चुके हैं। अब हम जा रहे हैं, मेन्यू चेक करते हैं क्या है हमारे लिए। वैसे तो हम चिकन चंगेज़ी खाते हैं बट आज दो नए लोग हमारे साथ हैं तो शायद मेन्यू देखना पड़ेगा एक बार, डिसाइड करते हैं। ऑलराइट, टिल देन बाय। हाँ जी, तो क्या ऑर्डर दिया भाई हमने? हमारे पास हाफ निहारी, माइक पकड़ लेते पहले। हाँ, हाफ निहारी, हाफ चंगेजी, हाफ मटन कोरमा और 12 खमीरी रोटी और 2 हाफ लीटर कोक। निहारी आई है वरुण भाई की फरमाइश पे। सो ये है हमारी नहारी और ये है हमारा रोस्टेड चिकन। ये रोस्टेड चिकन है ऑन स्पेशल डिमांड फॉर सुमित। और ये आपको दिखाते हैं हमारी जो है स्पेशल ये है चिकन चिंगेजी। चिकन चिंगेजी हमने हाफ लिया है, सो इसलिए 2 पोर्शन में आया है। और अभी बाकी है हमारा क्या, मटन कोरमा। तो कुल मिला के आने वाला है मज़ा। सुमित एक्साइटेड? और 12 रोटियां भी। 12 रोटियां भी, सही। और आ रहा है मुंह में पानी। कैसा रहा आपका ये? बहुत बढ़िया, एकदम पेट फुल तो दिल खुश। चलो, कितने नंबर मिलेंगे इसके वैसे अगर बात करें 10 में से? 10। ओ भाई साहब, बड़े दिलेर आदमी है यार। भाई हम लोग सर्विस इंडस्ट्री से है तो 10 का वो जानते हैं इम्पोर्टेंस, तो 10 से 10। चलो सुमित से, सुमित हाउस योर एक्सपीरियंस? बहुत ही अच्छा था एक्सपीरियंस, बहुत मजा आया और खाना बहुत अच्छा था। नहीं, पर सुमित ने साथ में ये भी बोला है कि इतना अच्छा नहीं था। मतलब कैमरे के सामने झूठ बोल रहा average था। है। सुमित ने बोला कि एवरेज है, इससे अच्छा मैंने चिकन चिंगेजी खाया हुआ है। बिल्कुल। सो नेक्स्ट टाइम हम वो ट्राई करेंगे। हाँ, नेक्स्ट टाइम सुमित हमें लेके जाएगा कड़कड़डूमा में और फिर वहाँ हम ट्राई करेंगे कि वो बेटर है कि ये बेटर है। क्यों वरुण भाई? बिल्कुल बिल्कुल सही बात। डन है। तो अब रह गया रिव्यू सिर्फ अभिषेक भाई का। मेरा तो मैं तो कई बार ऑलरेडी खा चुका हूँ, तो मैं 10 में से तकरीबन 9 नंबर दूंगा। इतना अच्छा नहीं है कि बहुत जबरदस्त वाला, बट हाँ अच्छा है, इतना बुरा भी नहीं है। 9 तो एक्सीलेंट होता है। हाँ, तो अब रह गए अभिषेक भाई का रिव्यू। वो मटन के पैसे कुछ कह रहे बकाया रह गए थे, चले गए पेमेंट करने, वापस लौटेंगे तो फिर अभिषेक भाई का रिव्यू करते हैं। बिल्कुल बाकी तब तक के लिए फिर अगले व्लॉग में मुलाकात करेंगे। बिल्कुल। कहीं घूमते फिरते, हंसते खेलते, खाते पीते, नहीं पीते नहीं, खाते खाते, पियेंगे कोक। हाँ खाते और कोक पीते। चलिए ठीक है, तब तक के लिए खुदा हाफिज, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, गुड नाइट एवरीवन, बाय बाय। और लास्ट रिव्यू अभिषेक भाई से, फिर वीडियो करेंगे एंड। वरुण ने और सुमित ने नंबर दिए काफी अच्छे। सुमित का ये कहना था कि ज्यादा अच्छा नहीं है, बट हाँ ठीक है, अच्छा इससे अच्छा इसने कड़कड़डूमा खाया। आपका क्या कहना है? मेरे को तो हमेशा ही अच्छा लगा है। देखो जी, मैं अभिषेक भाई तो इतनी बार यहाँ खा चुके हैं कि हम लोग तो अब यूज हो चुके हैं। ऐसा लगता है कि मतलब टेस्ट अच्छा है। फिर भी अगर रेटिंग की बात करें तो 10 में से कितने नंबर देंगे आप? चिकन चंगेजी 10 में से 9, चिकन चिंगेजी मटन कोरमा 10 में से 7 10 में से 7 और दूसरा क्या था, तीसरा नहारी नहारी थी। नहारी 10 में से 5 6। जबकि मजे की बात है, जब भी हम यहाँ आते हैं हम लोग कभी नहारी नहीं खाते, हम लोग कुछ और ट्राई नहीं करते, हम सिर्फ नॉर्मल चिकन चंगेजी खाते हैं अपना और खमीरी और चल दिए। बट आज हमने मटन कोरमा भी ट्राई किया, चिकन चंगेजी भी ट्राई किया और इवन वो भी ट्राई किया था सुमित ने जो लिया था अलग से, रोस्टेड चिकन भी ट्राई किया। हाँ रोस्टेड, इट वाज नाइस। सो ऑल ओवर एक्सपीरियंस वाज गुड। तो इस वीडियो को मैं यही एंड करता हूँ, ज़्यादा कुछ बोलने के लिए है नहीं इसमें।